कल तो हम काफ़ी परेशान थे, बड़ी मुश्किल से हमें टिकट मिली और जब हमें टिकट मिली तो हमें बहुत खुशी हुई। फिर अगला चैलेंज हमारे लिए ये आ गया था कि हम स्टेशन तक कैसे पहुँचे, क्योंकि कैब वगैरह कुछ चल नहीं रही थी। बट हमने पुलिस प्रशासन से वहाँ पे सहयोग मांगा, उन्होंने हमारा काफ़ी सहयोग किया। और उसके बाद फिर हम रेलवे स्टेशन आए तो यहाँ भी बहुत अच्छी व्यवस्था है, सोशल डिस्टेंसिंग का सभी लोग पालन कर रहे हैं। तो हम तो यही चाहते हैं कि हम सुरक्षित घर तक पहुँच जाएँ। स्टेशन में बहुत ही अच्छे से व्यवस्था की गई है, साफ सफाई का बहुत ध्यान रखा गया है, सोशल डिस्टेंसिंग का भी प्रॉपर देखा गया है, सैनिटाइजेशन वगैरह सब कुछ गवर्नमेंट ने बहुत अच्छी तरीके से, रेलवे ने अच्छी व्यवस्था की है साफ सफाई को लेकर के।